गाइस आज सारे साइड नहीं आते तो 2 आते हैं, लेकिन अभी मैंने शफल कर रखे हैं तो 6 से 10 मिनट में हो जाएंगे सारे 2 साइड्स। तो जैसे भी आपको बना लो, क्योंकि मैं तो बना रहा हूँ ब्लू और रेड। सबसे पहले हमें ब्लू बनाना होगा। एक्चुअली मेरा ना मोड़ वाला क्यों हो सकता है गाइस, तो मेरा ब्लू बनने ही वाला है। अब देख रहे हैं कि मैंने ब्लू बना, लेकिन 2 कलर्स नहीं बने। तो ब्लू के बाद हमने बोला था कि हम लोग रेड लगाएंगे। आप देख पा रहे हैं कि मेरा रेड इधर आया है और वैसे रेड इधर होना चाहिए था। तो पहले हम लोग तो घुमाएं। तो एक मिनट गाइस, एक मिनट मुझे कुछ ध्यान नहीं आ रहा। हाँ, इसको ऐसे घुमाएंगे। आप देख पा रहे हैं कि हमारा ये भी टूट गया है, क्योंकि करते करते टूट जाता है गाइस। करते करते हर चीज़ होती रहती है। फिर आप ये देख रहे हैं जैसे मेरा ये कैसे करते हैं। क्या था ये? और ये हो गया है। तो 3 ब्लॉक्स बचे हैं लगाने के लिए। तो आप देख पा रहे हैं कि मैंने 3 से 2 कर लिए हैं ब्लॉक्स, और अब इजी होने वाला है। और मेरा हो गया। नहीं हुआ नहीं गाइस, सॉरी नहीं हुआ, सॉरी कि नहीं हुआ, गलती गाइस। तो आप देख पा रहे हैं फिर से मैंने 1 कर लिया है। और अब हम लोग इसको बनाने वाले हैं पूरा। तो आप थोड़ी देर तक रुक जाओ। हमारे नहीं हुआ है, मुझे नहीं पता ये कैसा ड्रामा चल रहा है। वीडियो शूट कभी खबर
तो हमारे 2 साइड्स हो गए, तो वो हैं 5 मिनट्स 1 सेकेंड। तो हमारे 5 मिनट्स हैं। ये देख तो लो, 2 साइड धो रखे, मैं सच कह रहा हूँ 2 साइड धो रखा, ये हुए नहीं थे क्योंकि मैंने आपको पहले ही ब्लू दिखाया था एक बार। अगर आपको फिर से दिखा देता हूँ मैं, वैसे तो नहीं हुई अभी, मुझे फिर से तोड़ने का मन नहीं कर रहा है, तो ट्राई करूँगा एक बार मैं फिर से आपको दिखा पाऊँ कि 3 साइड कैसे सॉल्व करते हैं। तो बाय।